अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको बहुत ही स्पेशल चिकन मसाला राइस सिखाऊंगी। ये बहुत ही इजी और क्विक बनने वाले हैं, ठीक है। आपने ये ज़रूर ट्राई करने हैं और फीडबैक मुझे ज़रूर देना। इसके लिए मैंने ये चावल बॉयल किए हैं हाफ के जी। 2 टीस्पून मैंने इसमें सॉल्ट डाला था और 2 टेबलस्पून इसमें मैंने ऑयल डाला था और साबुत गरम मसाला डाल के इसको मैंने बॉईल कर लिया है, ठीक है। इसको हमने फुल कुक करना है। इतना भी नहीं करना कि ये जुड़ जाए, इस तरह होने चाहिए खिले खिले चावल, अलग-अलग होने चाहिए। और इनको फिर मैंने फैला के ठंडा कर लिया है, ठीक है। ये आपने इस तरह ज़रूर करना है। इससे फिर आपके कभी भी चावल जुड़ेंगे नहीं। बिरयानी के लिए भी और चाइनीज़ राइस के लिए भी आप इसी तरह किया करें, ठीक है। ये टिप आप मेरी याद रखें और इसी तरह किया करें। इसके लिए मैंने 1 टेबलस्पून गार्लिक पेस्ट, 4 हरी मिर्चें, 2 बड़े टमाटर इस तरह काट लिए हैं मैंने। 2 बड़े साइज़ के प्याज स्लाइस में काट लिए हैं, बहुत बारीक नहीं काटे मैंने, क्योंकि इसमें नज़र आने चाहिए ये मसाला राइस है, इसलिए ज़रा मैंने इतने मोटे साइज़ के काटे हैं, ठीक है। सॉल्ट टू टेस्ट, 1/4 टीस्पून मैंने इसमें हल्दी डाली है। हल्दी थोड़ी सी ज़्यादा डालेंगे क्योंकि इसका कलर हल्दी से आएगा, ठीक है। और ½ टीस्पून मैं इसमें गरम मसाला पिसा हुआ डालूँगी और 5 मैं इसमें बटन रेड चिली डालूँगी। ½ टीस्पून इसमें हम डालेंगे क्रश चिली, 1 टीस्पून हम डालेंगे इसमें रेड चिली, ये भी आप अपने टेस्ट के मुताबिक डाल सकते हैं। 1 टीस्पून इसमें हम ज़ीरा डालेंगे क्रश और 1 टीस्पून हम इसमें सूखा धनिया क्रश डालेंगे, ये मैंने मिक्स कर दिया है। और 1 टेबलस्पून हम इसमें बिरयानी मसाला डालेंगे, ठीक है। चले आएँ अब इसको हम तैयार करते हैं। इसके लिए चिकन भी हमने तैयार करना है, उसकी हम पहले मैरिनेशन करेंगे। ये देखें, अब मैं इस चिकन को मैरिनेट करूँगी जो हमने मसाला राइस में इसमें डाला। इसके लिए मैंने 2 चिकन ब्रेस्ट पीस लिए और उनको इस तरह जूलियन काट लिया लंबाई में, ठीक है। 1 टीस्पून इसमें मैं डालूँगी तिक्का मसाला, 1 टीस्पून मैं इसमें डालूँगी ज़ीरे का पाउडर और सूखे धनिया का पाउडर, ठीक है। ½ टीस्पून मैं इसमें डालूँगी क्रश चिली, ½ टीस्पून में इसमें डालूँगी रेड चिली पाउडर और सॉल्ट टू टेस्ट, 1 टीस्पून में इसमें डालूँगी जिंजर गार्लिक पेस्ट और 1 टीस्पून में इसमें सिरका डालूँगी। टेबलस्पून में इसमें दही ऐड करूँगी और 1 टेबलस्पून इसमें ऑयल ऐड करूँगी। इसको अच्छी तरह मिक्स करके हम आधे घंटे के लिए छोड़ दें। चलिए अब मैं इसमें ऑयल डालूँगी तकरीबन 1 कप से कम, ठीक है। ऑयल को गर्म करके इसमें हम अपना प्याज डालेंगे। पिंक करना है इसको, लाइट कलर देना बस कि ये सॉफ्ट हो जाए। ये देखें, इस तरह का हमने प्याज को करना है पिंक सा। ये सॉफ्ट हो गया। अब मैं इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट डालूंगी, इसको थोड़ा सा कुक करेंगे, फिर बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। हल्दी ऐड करूँगी। ये देखें, मैंने अदरक लहसुन को थोड़ा सा कुक किया। अब मैं इसमें टमाटर डालूंगी और हरी मिर्ची डालूंगी। साथ में इसके स्पाइस भी डाल दूंगी। सॉल्ट डालेंगे, सॉल्ट डालने का नहीं ऐड करना है क्योंकि बिरयानी मसाले में भी सॉल्ट है और जो हमने चावल बॉयल किए हैं उसमें भी मैंने नमक डाला था, ठीक है। रेड चिली डालेंगे, जीरा और सूखा धनिया डालेंगे, ये बटन रेड चिली और गरम मसाला डालेंगे, बिरयानी मसाला डालेंगे। इसको थोड़ा सा भुनेंगे, थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे 2-3 टेबलस्पून, ताकि हमारा मसाला जले ना। इनमें इस तरह ये हमारा मसाला थोड़ा सा खरा खरा नज़र आना चाहिए, बिल्कुल हमने इनको मैश नहीं करना। अब मैं इसमें चावल ऐड करूँगी। चावल मैंने बॉयल करके इनको फैला लिया था और ठंडा कर लिया था। आप अगर गरम गरम बिरयानी में, मसाला राइस में या चाइनीज़ राइस में चावल गरम गरम डालेंगे ना तो जुड़ जाएंगे आपके चावल। ये आपने बहुत ज़रूरी ये टिप है, ये आपने याद रखनी है। अब मैं इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। ये देखिए चावलों को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है।
इस स्टेज पे भी आप अपने स्पाइस पूरे कर सकते हैं। अब मैं इसमें कलर ऐड करूँगी। हरा धनिया ऐड करूँगी और इसको 5 मिनट के लिए दम पे रख दूँगी। ये देखें चावल हमारे तैयार हो गए हैं। अब मैं इनको सर्व करूँगी। इनके ऊपर मैं चिकन डालूँगी, ठीक है। चलिए पहले चिकन की तैयारी करते हैं। इसमें मैं 2 टेबलस्पून ऑयल डालूँगी और इसमें मैं अपना मैरिनेट किया हुआ चिकन ऐड कर दूँगी। अब मैं इसको मीडियम टू लो आंच पे पकने के लिए ढक के छोड़ दूँगी। ये देखिए चिकन हमारा अपने ही पानी में, ये इसमें दही ऐड किया था, गल गया बिल्कुल। इसको अब ज़रा पकाएंगे ताकि थोड़ा सा कलर तो आ जाए इसके ऊपर। चावलों में आप कम स्पाइस रखेंगे क्योंकि ये चिकन हम डालेंगे ऊपर, इसमें भी स्पाइस है। ये देखिए चिकन भी हमारा तैयार है। आपने इस तरह का करना है, ठीक है। लीजिए हमारे बहुत इजी और डिलीशियस मसाला राइस तैयार है। आपने ज़रूर ट्राई करने हैं और मुझे कमेंट करके बताना है कि ये मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी और मुझे दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।